कॉफसिल्स कॉफ सिरप खांसी, गले की खराश और बलगम से राहत देने वाला एक भरोसेमंद सिरप है। इसके हर 5 मिलीलीटर में होता है डीफेनहाइड्रामीन हाइड्रोक्लोराइड 14.08 मिलीग्राम, जो खांसी को कंट्रोल करता है। अमोनियम क्लोराइड 138 मिलीग्राम, जो गाढ़े बलगम को पतला कर बाहर निकालने में मदद करता है। और सोडियम सिट्रेट 57.03 मिलीग्राम, जो गले की जलन और इरिटेशन को कम करता है। इसका 3 वे एक्शन आपको खांसी से राहत, गले को आराम और बलगम से छुटकारा दिलाता है। लेकिन ध्यान रहे, बच्चों और बड़ों की खुराक अलग होती है और इसे 2 साल से छोटे बच्चों को बिना डॉक्टर की सलाह के बिल्कुल न दें। हमेशा इसे डॉक्टर की गाइडलाइन के अनुसार ही इस्तेमाल करें।